गुड इवनिंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक। टिल नाउ वी हैव रिसीव्ड डेटा ऑफ अराउंड 8,200 कैंडिडेट्स अबाउट देयर परफॉर्मेंस इन एसबीआई जूनियर एसोसिएट 2021 एग्जामिनेशन। सम ऑफ द कैंडिडेट्स आफ्टर पुटिंग देयर डेटा दे आस्कर शुड आई स्टार्ट प्रिपरेशन फॉर मेंस, शुड आई प्रिपेयर फॉर मेंस। Now to understand this, why I tell everyone to prepare for mains, let's understand some basic aspects and then we will come to the likely cutoff. The cutoff in State Bank of India Junior Associate cannot be very high. Now this may be a surprising statement, but why? The cutoff can in IBPS, RRB can be high. Now, what is the difference? If we look at the composition of pre-examination, the State Bank Junior Associate exam involves three topics. One is English, another is Quant, third is Reasoning. And the English score is 30. That means Quant and Reasoning is equivalent to 70. Whereas in RRB, only two subjects are there. So both are scoring subject. Quant and Reasoning are scoring. So in SBI Junior Associate, if their contribution is 70, and if we assume that the people those will qualify the examination will have 80% accuracy, the maximum score comes to 56, 80% of 70. So a person with 56 in these two subjects may be in race. Even a person with lower than 56 in these two subjects may be in race. But what will make the difference? The add-on marks from English. And this is very tricky. If you look at the marks scored by people in previous years, you will find their score is very, very less as compared to what they were expecting. Because English is language. So in language, if somebody is saying that I have done 25 questions with accuracy, he may not get 25 marks. He may get even 10 marks. He may be sure about accuracy, but the answer may not be matching the answer with the examiner. And that is the reason that the contribution from English with two basic subjects is abnormally low. And that drags down the cutoff. So the people, those are carried away by 80 attempts, 90 attempts, 70 attempts, and assuming that these are cutoffs is a wrong notion. Attempt does not mean cutoff. Higher attempts and higher wrong answers can give a person very less marks, because for every wrong answer, there is negative marks. A person with lower attempts, but all the answers right or 90% answers right may score higher. And that's why I always say everybody is in race. It is very difficult to ascertain from the attempts how many are the right attempts. And that's why I usually take a yardstick of discounting these factors by 20%. It is very likely that a person may attempt 10 to 20% wrong answers if he has attempted very high number of questions. A person who has attempted less number of questions because he is conscious of accuracy, his percentage of wrong answers may be 5 to 10%, even lesser.
higher is the attempt, the propensity of wrong answer is also higher, because in the same time, if a person is trying to attempt more questions, it may be at the cost of accuracy. And that's why this is an exam of accuracy and speed. It is not an exam of only speed or only accuracy. Both are to be managed. And a person who can manage accuracy with speed may not end up with very high performance. And that's why most of the time when we see the attempts, we should not have wrong notion that this will ultimately translate into cutoffs. Cutoffs may be totally different than the attempts. So the people, those are giving me attempt, I have my own way of methodology by which I discount those factors and then I arrive at a cutoff. And usually these cutoffs are very, very close to the cutoffs announced over the period of time. And that's why this channel is respected by so many people. And they eagerly await for every year my masterpiece cutoff video that I am going to post tomorrow. After getting more data, it will be state-wise. I am synthesizing the data. And after that, I will be presenting you a data where, in which states, what is my expectation of cutoff. And till now, whatever data I have obtained, I can say with certainty, the cutoffs may not be very high as some people are discussing. This is the only hint I can give, and that's why you should remain in peace. Whatever attempts you have done, you should work for mains. Daily on this channel, I will be posting videos how you should prepare for mains. Be ready for mains. Prepare for mains. In morning, I will be posting videos how you should prepare for prem of remaining exams. So you can plan your study 2 days for pre-examinations, 2 days for main examination, and this way you can move forward. Or 1 day for main examination, 1 day for pre-examinations. Follow that particular video and mix up both and study. So finer details I will be posting tomorrow video. Till now I can say it, the cutoff may not be as high as some people are discussing. This is a comfort to you. Whatever are your attempts, you should prepare for mains. Ab yahi baatein hum Hindi mein karenge. एस्टिमेटेड कट ऑफ क्या होगा, यह सबके मन में प्रश्न है। 8,200 के करीब कैंडिडेट्स ने अभी तक अपने इनपुट्स प्रोवाइड कर दिए हैं, उनकी क्या परफॉर्मेंस है स्टेट वाइज। और कल तक मुझे उम्मीद है 10,000-11,000 का आंकड़ा हम टच करेंगे, और एक ही अच्छा नंबर है जिसके बेसिस पे एनालिसिस की जा सकती है। अब क्या कट ऑफ बहुत हाई होगा, काफ़ी लोग अपना परफॉर्मेंस बताते हैं, फिर मुझसे पूछते हैं कि सर क्या मैं मेन की तैयारी करूं, और मेरा आंसर होता है हाँ आप मेन की तैयारी करें। ऐसा मैं क्यों कहता हूं, कट ऑफ एसबीआई जूनियर एसोसिएट का क्यों नहीं बहुत हाई हो सकता और आरआरबी का क्यों हाई हो सकता है, इसको लिए हमें इसकी कंपोजिशन ऑफ एग्जाम समझना जरूरी है। एसबीआई के अंदर 100 नंबर में से 30 नंबर लैंग्वेज के हैं, आरआरबी के अंदर पूरे के पूरे नंबर सिर्फ 2 सब्जेक्ट्स के हैं जो स्कोरिंग सब्जेक्ट है, क्वांट और रीजनिंग। तो अगर हम ये मान के चलें कि 70 क्वेश्चन क्वांट और रीजनिंग के हैं और कोई आदमी 80% क्वेश्चन ठीक कर पाया है, तो ये आंकड़ा सिर्फ 56 आता है। अब जो 30 क्वेश्चन इंग्लिश के हैं, ये इस व्यक्ति को कितना कंट्रीब्यूशन देते हैं, वो 56 में यदि हम ऐड ऑन करें तो वहां जाके आपका कट ऑफ टिकता है। और ये 56 भी अपर एंड पे है, ये 56 से नीचे हो सकता है, 70% एक्यूरेसी भी हो सकती है, तो 49 भी वो हो सकता है। दैट मीन्स कट ऑफ अटैम्प्ट पे अटैम्प्ट कट ऑफ नहीं है, ये हमें समझना है।
अगर किसी आदमी ने 90 अटेम्प्ट किए और उसकी एक्यूरेसी 70% है तो उसके नंबर कम हो जाएंगे बनिस्बत एक आदमी ने 70 अटेम्प्ट किए हैं और उसकी 95-96% एक्यूरेसी, क्योंकि हर रॉन्ग आंसर पे आप स्लिप करते जा रहे हैं। एक तो वो आंसर गलत हो गया और माइनस नंबर और मिल गए, तो जो आपके आई नंबर है वो नीचे उसने उसको ड्रैग कर लिया। तो इसलिए एक्यूरेसी बहुत महत्वपूर्ण रोल अदा करती है एग्जाम में, स्पीड एंड एक्यूरेसी का। खाली आपने स्पीड लगा के ज्यादा क्वेश्चन कर लिए उससे पास नहीं हो सकते, मगर स्पीड अगर एक्यूरेसी के साथ है तो वो कैंडिडेट रेस में है। अब जिन लोगों के अटेम्प्ट्स कम होते हैं वो कौन होते हैं? जो एक्यूरेसी के लिए बहुत ज्यादा कॉन्शियस है, वो रॉन्ग आंसर अटेम्प्ट नहीं करना चाह रहे हैं, तो उनका क्या होता है कि टाइम ज्यादा कंज्यूम कर लेते हैं, कम अटेम्प्ट होते हैं मगर एक्यूरेसी बड़ी अच्छी होती है। पर कुछ लोग हैं जो ज्यादा अटेम्प्ट करना चाहते हैं और उस हेस्ट के अंदर वो एक्यूरेसी को कंप्रोमाइज भी कर जाते हैं, क्योंकि ये पेपर ही ऐसा सेट होता है कि दो आंसर बिल्कुल क्लोज होते हैं। तो जब हम जल्दी में होते हैं तो हम क्या करते हैं, जो आंकड़ा मेरा निकल के आ रहा है वो सामने आंसर नजर आ रहा है, हम उसको टिक कर देते हैं और उसके क्लोज वाला आंसर हो सकता है ठीक हो और वो आंसर रॉन्ग हो, जिसको हम एक्यूरेट समझ रहे हैं वो एक्यूरेट ना हो। और इसीलिए रिजल्ट के बाद काफी लोग बहुत हैरान होते हैं कि मैंने तो इतने क्वेश्चन किए थे, मेरे इतने नंबर क्यों नहीं आए। और सबसे ज्यादा ये उनको दिक्कत आती है इंग्लिश के अंदर। कई लोग 25 क्वेश्चन इंग्लिश के अटेम्प्ट करने के बाद उम्मीद लगा लेते हैं 25 नंबर आएंगे, रिजल्ट आता है तो सिर्फ 8 नंबर आए होते हैं, 10 नंबर आए होते हैं। ऐसा क्यों हो जाता है? क्योंकि जिसको आप सही आंसर समझ रहे होते हैं वो सही नहीं होता, वो आपकी निगाह में सही होता है, एग्जामिनर की निगाह में सही है कि नहीं है वहां से नंबर मिल रहा है आपको। क्योंकि ये साइकोलॉजिकल पेपर्स होते हैं, इसके अंदर बहुत नजदीक नजदीक आंसर्स बनाए जाते हैं ताकि जो आदमी 100% श्योर नहीं है और जो एक्यूरेसी की तरफ ध्यान नहीं दे रहा है वो इस ट्रैप में फंस जाए। और इस ट्रैप के कारण ही काफी लोग जो बहुत ज्यादा अटेम्प्ट कर जाते हैं कई बार कट ऑफ पार नहीं कर पाते हैं। कई लोग जो कम अटेम्प्ट कर जाते हैं वो भी कट ऑफ पार कर लेते हैं। और इसीलिए मैं कहता हूं कि आपने ज्यादा अटेम्प्ट किए हैं या कम अटेम्प्ट किए हैं, आप सब लोग रेस में हैं। क्योंकि ये किसी को नहीं पता कि जिस सेंटर से आप बैठे हैं वहां पर आपके फेलो कैंडिडेट्स ने कैसा किया है, जिसको वो 90 बता रहा है अटेम्प्ट उसमें करेक्ट कितने हैं, ये किसी को नहीं पता। अटेम्प्ट तो पता है उसको। अब सबसे बड़ी फैलेसी क्या होती है कि मैं अटेम्प्ट कब करूंगा किसी क्वेश्चन को, जब मुझे लग रहा है ये राइट आंसर है तभी करूंगा ना, अगर मुझे लग रहा है ये रॉन्ग आंसर है फिर तो मैं अटेम्प्ट नहीं करूंगा। अब ये मुझे लग रहा है ये राइट आंसर है पर एग्जामिनर के आंसर के साथ वो मैच कर रहा है या नहीं कर रहा है इसकी तो कोई गारंटी नहीं है, समझे। तो इस वजह से इसको बहुत कैलकुलेशन से देखना पड़ता है कि कट ऑफ्स क्या होंगे, क्योंकि लैंग्वेज का 30% कंट्रीब्यूशन है और जो एक ड्रैगर है, क्योंकि अधिकांश वो लोग जिनकी क्वांट और रीजनिंग अच्छी होती है उनकी इंग्लिश इतनी अच्छी नहीं होती है, तो उनको इंग्लिश ड्रैग कर देती है। और जिन लोगों की इंग्लिश अच्छी होती है उन लोगों के कई बार क्वांट रीजनिंग अच्छी नहीं होती, क्योंकि मैंने देखा है कई लोग जो सक्सेसफुल हैं जिनकी नौकरी लग गई है, जब वो अपना थैंक्स करने के लिए मुझे कोई कमेंट भेजते हैं और उनके लैंग्वेज में कोई इंग्लिश की गलती होती है, क्योंकि मैं तो एज इट इज़ पेस्ट कर देता हूँ, मैं तो उसके अंदर चेंज नहीं करता, जो भी उस लड़के ने भेजा है अपने सेंटिमेंट भेजे हैं मैं तो पोस्ट कर देता हूँ, तो कई लोग उसमें इंग्लिश में कमियाँ निकालने लगते हैं कि ओहो ऐसी इंग्लिश है फिर भी ये नौकरी लग गई, क्योंकि इंग्लिश से नौकरी नहीं लगी उसकी, नौकरी इसलिए लगी है कि उसका क्वांट और रीजनिंग भी सही हो गया था और कुछ नंबर रीजनिंग में मिल गए थे, मगर वो 30/30 इंग्लिश वाला नहीं है, इसलिए उससे ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी की इंग्लिश की उम्मीद मत करो, ठीक है। ये जो हम दूसरों में कमियां निकालते हैं, कोई पास हो गया उसकी लैंग्वेज में कमियां निकालते हैं मगर ये नहीं मानते भैया इसकी तो नौकरी लग चुकी है, ये तो कामयाब हो चुका है,
क्योंकि इंग्लिश में 30/30 लाख नौकरी नहीं लगनी है, जिसके 6, 7, 8 नंबर भी 30 में आए हैं उनकी भी नौकरी लगती है, क्योंकि उन्होंने क्वांट रीजनिंग में बहुत अच्छा स्कोर किया होता है। तो इसको हमें समझना है कि कट ऑफ जो निकल के आएगा, जो 70 नंबर स्कोरिंग है उसमें कितनी एक्यूरेसी है, और जो 30 नंबर जिसके अंदर एक्यूरेसी के ऊपर कोई भी कमेंट ही नहीं कर सकता उसमें कितनी एक्यूरेसी है, दोनों के कम्बिनेशन से निकल के आएगी। और इसलिए लगभग हर आदमी रेस में होता है जब तक हमें और लोगों की परफॉर्मेंस ना पता। तो डेली हम वीडियो डाल रहे हैं मेंस की कैसे तैयारी करनी है, आप उसको देखिए और मेंस की तैयारी करिए। सुबह रोज वीडियो डाल रहे हैं जो बचे हुए एग्जाम्स हैं उनकी प्रीम की कैसे तैयारी करनी है, उनको देखिए और तैयारी करिए। अब असमंजस ये है कि दोनों की तैयारी कैसे करें, तो उसमें आप ये कर सकते हैं कि 2 दिन मेन की तैयारी कर लीजिए, 2 दिन प्रीम की तैयारी कर लीजिए, या 1 दिन मेन की तैयारी कर लीजिए, 1 दिन प्रीम की तैयारी कर लीजिए। तैयारी तो आपको सब एग्जाम्स की अब करनी है, और फेस्टिवल ऑफ एग्जाम स्टार्ट हो चुका है, एक के ऊपर एक एग्जाम है। कल मैं आपको मास्टरपीस वीडियो जो हमारी हर साल होती है कट ऑफ प्रेडिक्शन की, वो शाम को दूंगा। उसमें हम कोशिश करेंगे स्टेट वाइज प्रोजेक्शंस बनाने की, क्योंकि ना केवल वो इस बात पर डिपेंडेंट होगा कि लोगों की परफॉर्मेंस क्या है, वो इस पर भी डिपेंडेंट होगा वहाँ पर वैकेंसीज कितनी है, तो वो और डीप एनालिसिस करना होगा। और मुझे उम्मीद है कल काफ़ी लोग अपने परफॉर्मेंस और बताएंगे, जिन्होंने अभी तक नहीं बताई है वो भी इस वीडियो पे बता देंगे। तो जैसे जैसे आंकड़ा बढ़ता जाएगा, मुझे उम्मीद है कि 10 से लेकर 11-12 हज़ार तक कैंडिडेट का हमें आंकड़ा मिल जाएगा, और उसमें हम एक अच्छी एक्सरसाइज कर पाएंगे। पर अभी मैं आपको ये हिंट कर रहा हूँ कि कट ऑफ उतना हाई नहीं होगा जितना हाई काफ़ी लोग चर्चा कर रहे हैं, कट ऑफ ठीक ही होगा। इसलिए आपने अपनी होप नहीं छोड़नी है, आप रेस में हैं। अगर आपके कम अटेम्प्ट हुए हैं और एक्यूरेसी आपकी अच्छी है, आप रेस में हैं। सो कंटेस्ट इज वाइड ओपन, निराश नहीं होना है, आशावान व्यक्ति ही अल्टीमेटली जीतता है। गॉड ब्लेस यू ऑल।